ये देखिए स्टार्ट नहीं हो रहा है, गाड़ी टक टक कर रहा है, इसको चेक करेंगे। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। इंशाल्लाह आज का वीडियो देखें और लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। आज का वीडियो है मर्सिडीज बेंज इसके, ये स्टार्ट नहीं हो रहा है, इसको चेक करेंगे। फिर स्विच ऑन करते हैं। ये देखें सेल्फ मोटर काली टक टक कर रहा है, इसको देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। फिर स्विच ऑफ कर देते हैं। पहले बैटरी चेक करेंगे, पहले 12 वाला बैटरी चेक करते हैं। 12 से ऊपर होना चाहिए, देखते हैं। ये देखें 12 से ऊपर है, 13 पॉइंट में। अभी अंदर वाला बैटरी भी चेक करेंगे। ये देखिए बैटरी सही है दोनों। अभी सेल्फ चेक करेंगे। सेल्फ का कवर खोल दिया हूँ, देखिए जला हुआ बदबू आ रहा है। अभी डायरेक्ट चेक करेंगे। देखिए सेल्फ खाली टक टक कर रहा है। ये देखिए इसका सोलेनोइड कॉइल जो है जल गया है, इसलिए खाली टक टक कर रहा है। पहले बैटरी के तार एक खोल लेते हैं। बैटरी तार खुल गया है। अभी सेल्फ चेक, अभी स्टार्टर मोटर खोल देते हैं। देखिए बदबू आ रहा है, सेल्फ में जल गया है ये कॉइल। देखिए अभी 17 नंबर का अर्थ वाला तार खोल देते हैं। देखिए खुल गया है। अभी दूसरा 19 नंबर का है मेन तार, ये भी खोल देते हैं। देखिए सेल्फ का दोनों तार खोल दिया हूँ। अभी सेल्फ का बोल्ट खोल देते हैं। अभी 19 नंबर का है, 3 बोर्ड लगा हुआ है। ये देखें बोल्ट भी सब खुल गया है। अभी सेल्फ को बाहर निकाल लेते हैं। ये देखें सोलेनोइड कॉइल जो है सब जल गया है। अभी इसी को रिपेयरिंग करके डाल देते हैं। सेल्फ रिपेयरिंग के बारे में दूसरा वीडियो में फुल वीडियो बना देता हूँ। अभी वीडियो नहीं तो लंबा हो जाएगा, अभी थोड़ा थोड़ा दिखा देता हूँ। हम लोग को देखिए वर्षा के पीछे मजरा है, फार्म में बकरी का और मुर्गी का। देखिए सोलेनोइड कॉइल जो है खोल दिया हूँ, पूरा जल गया है। देखिए दूसरा भी देखें पॉइंट खोल दिया हूँ। आर्मेचर भी देखें सब खोल दिया हूँ। अभी पेट्रोल से धुल के साफ करके डाल देते हैं। पहले शॉर्ट चेक करना पड़ेगा।
देखिए सब साफ हो गया है। अभी फिट कर देते हैं। देखिए ऊपर का कवर भी लग गया है। अभी टाइट कर देते हैं। देखिए सोलेनॉइड कॉइल सब फिट कर दिया हूँ। अभी चेक करेंगे। अभी 24 वोल्ट बैटरी से चेक करेंगे। देखिए सेल्फ को एक अर्थ दे दिया हूँ और देखिए करंट वाला तार को सेल्फ का देखिए 19 नंबर का बोल्ट पे जो पट्टी पॉइंट में कनेक्ट हो गया है, ये मेन वाला है। तो इसको पॉजिटिव वाला केबल लगा देते हैं। देखिए पैर से दबा के रख दिया हूँ, वो जोर से घुमा देता है। अभी सोलेनॉइड वाला तार को मेन वाले में सटा दिया हूँ। देखिए सही है, सही काम कर रहा है। ओके हो गया है। अभी गाड़ी में फिट कर देते हैं, फिर चेक करेंगे। ये देखें सेल्फ फिट कर देते हैं। अभी देखिए हो गया है। अभी नट लगा के टाइट कर देते हैं। उन्नीस नंबर का नट है। सब टाइट करके फिर तार लगा देते हैं। देखिए सेल्फ का बोल्ट सब टाइट हो गया है। अभी इसका मेन तार लगा देते हैं। पहले अंदर साइड वाला है, प्लस वाला कनेक्शन है। बार वाला ये अर्थ वाला है, ग्राउंड का है। देखिए अर्थ वाला 17 नंबर का है। सब देखिए टाइट हो गया है। अभी वो जो सिंगल तार है सेल्फ मारने में आता है करंट, इसको जॉइंट कर देते हैं। सेल्फ का कनेक्शन सब हो गया है। अभी बैटरी तार लगा के फिर स्टार्ट करके देखते हैं। ये देखिए बैटरी का केबल भी टाइट हो गया है। अभी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाह। ये देखें पहले टक टक कर रहा था, अभी देखा तो सेल्फ में स्टार्ट हो गया है। देखिए सही हो गया है। आज का वीडियो इतना ही है। वीडियो पसंद आ गए तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब एंड हाइप करें। जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।